यार जल्दी जल्दी हाथ चलाया रहा यार, कैसे काम करती हो? कहाँ गए हो? अरे तुम हुआ क्या करती यार? तुम मसाला बनाओ बताया यार, तुम हुआ करती हो। कहाँ गए हो तुम यार? हुआ क्या बनाओ यार, मसाला बनाओ बता रहे हो, तो पानी भर चुके हो। अरे यार ये मसाला बन गया तो पानी नहीं पड़ी है यार। पहले एक तो मसाला हमें बनाओ। तो खांसी में परेशानी करे, दूसरा तुमको परेशान करे। अरे यार तुम नल चला रहे हो यार, तुम इसलिए कहीं का मसाला बना। कहाँ चले गए हो? अरे तुम हुआ ऊपर क्या करते यार, इन्हें मसाला बनाए भैया। अरे यार बहुत तेज खांसी होती है। आई गया यार। अरे यार बहुत तेज खांसी होती है। अरे यार हो नहीं आई है पैसे यार, तुम कहाँ बनाओ भैया, मसाला जल्दी बनाओ। अरे यार बहुत तेज खांसी होती है। अरे कहाँ गए हो? जल्दी बना भैया मसाला, जल्दी बना। अरे यार बहुत तेज खांसी होती है। यार कहाँ? अरे भैया ऊपर से नीचे आओ, तुम कर दो काम, तुम नीचे आओ। अरे यार बहुत तेज खांसी होती है। यार अरे यार भैया बहुत तेज खांसी होती है। अरे तुम यार कहाँ के कहाँ चले जाते यार, तुम चलो। अच्छा चलो दवाई लो चलो।